दोहराता हूं सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। रावल रतन सिंह को छल से कैद किया खिलजी ने, काल गई मित्रों से मिलकर दगा किया खिलजी ने। खिलजी का चित्तौड़ दुर्ग में एक संदेशा आया, जिसको सुनकर शक्ति शौर्य पर फिर अंधियारा छाया। 10 दिन के भीतर न पद्मनी का डोला यदि आया, यदि न रूप की रानी को तुमने दिल्ली पहुंचाया, तो फिर राणा रतन सिंह का शीश कटा पाओगे, और साई शर्त न मानी तो फिर पीछे पछताओगे। तो ये दारूण सवाल लहल सा दौड़ गया रण भर में, ये बिजली का तरकीस से फैल गया अंबर में। महारानी हिल गई, शक्ति का सिंहासन डोला था सतीत्व मजबूर जुल्म विजयी स्वर में बोला था। रुष्ट हुए बैठे थे सेनापति गोरा रणधीर, जिनसे रण में भय खाती थी खिलजी की शमशीर। अन्य अनेकों मेवाड़ी योद्धा घर छोड़ गए थे, रतन सिंह की संध नीति से नाता तोड़ गए थे। पर रानी ने प्रथम वीर गोरा को खोज निकाला, वन वन भटक रहा था मन में तिरस्कार की ज्वाला। गोरा को पद्मनी ने खिलजी का पैगाम सुनाया, मगर वीरता का अपमानित ज्वार नहीं मिट पाया। बोला मैं तो बहुत तुच्छ हूँ, राजनीति क्या जानूं, निर्वाचित हूँ राजमुकुट की हट कैसे पहचानूं। बोली पद्मनी समय नहीं है वीर क्रोध करने का, अगर धरा की आन मिट गई तो घाव नहीं भरने का। दिल्ली गई पद्मनी तो फिर पीछे पछताओगे, जीते जी रजपूती कुल को दाग लगा जाओगे। राणा जो किया कहा वो माफ करो सेनानी, ये के गोरा के चरणों में झुकी पद्मनी रानी। ये क्या करती हो गोरा पीछे हटिए बोला, और रजपूती गरिमा का फिर ददक उठा था शोला। माँ रानी हो तुम सिसोदिया कुल की जगदम्बा हो, प्राण प्रतिष्ठा एक लिंग की ज्योति अग्नि गंगा हो। जब तक गोरा के कंधे पर दुर्जय शीश रहेगा, माँ काल से भी राणा का मस्तक नहीं कटेगा। तुम निश्चित रहो मेलों में देखो समर भवानी, और खिलजी देखेगा केसरिया तलवारों का पानी। राणा के सकुशल आने तक गोरा नहीं मरेगा, एक पैर तक सिर कटने पर भी धड़ युद्ध करेगा। एक लिंग की शपथ महाराणा वापिस आएंगे, मां परले के गौर प्रबंध भी नहीं रोक पाएंगे। शब्द शब्द मेवाड़ी सेनापति का था तूफानी, और शंकर के डमरू में जैसे जाकी वीर भवानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूं सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। खिलजी मचला था पानी में आग लगा देने को, पर पानी प्यासा बैठा था ज्वाला पी लेने को। गोरा का आदेश हुआ सज गए 700 डोले, और बांकुरे बादल से गोरा सेनापति बोले खबर भेज दो खिलजी पर पद्मनी स्वयं आती है। अन्य 700 सखिया वो भी संग लिए आती है। स्वयं पद्मनी ने बादल का कुमकुम तिलक किया था, और दिल पर पत्थर रखकर भीगी आंखों से विदा किया था। और 700 सैनिक जो यम से भी बैठ सकते थे, हर सैनिक सेनापति लाखों से लड़ सकते थे। एक एक कर बैठ गए सज गई टोलियां पल में, मर मिटने की होड़ लग गई मेवाड़ी दल में। हर डोली में एक वीरता चार उठाने वाले, पांचों ही शंकर के गुण की तरह समर मत वाले। बजा कुछ संग सैनिकों ने जयकार लगाई, हर हर महादेव की ध्वनि से दसों दिशा लहराई। गोरा बादल के अंतस में जगी ज्योति की रेखा, मातृभूमि चित्तौड़ दुर्ग की ओर फिर जी भर के अंतिम प्रणाम घोड़ों पर चढ़े सुभट अभिमानी। देशभक्ति की निकल पड़े लिखने को अमर कहानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूं सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। जा पहुंची डोलिया एक दिन खिलजी के सरहद में, उधर दूत भी जा पहुंचा खिलजी के रंग महल में। बोला शहंशाह पद्मनी मलिका बनने आई है, रानी अपने साथ हुस्न की कलियां भी लाई है। एक मगर फरियाद फकत उसकी पूरी करवा दो, राणा रतन सिंह से केवल एक बार मिलवा दो। खिलजी उछल पड़ा, ये के फौरन हुक्म दिया था, बड़े शौक से मिलने का साई फरमान दिया था। वो साई फरमान दूत ने गोरा तक पहुंचाया। गोरा झूम उठे क्षण बादल को पास बुलाया। बोले बेटा वक्त आ गया अब कट मरने का, मातृभूमि में वाड़ धरा का ये दूध सफल करने का। ये लोहार पद्मनी भेष में बंदी गिर जाएगा, केवल 10 डोलियां लिए गोरा पीछे जाएगा। ये बंधन काटेगा, हम राणा को मुक्त करेंगे। घोड़सवार कुछ उधर आगे की ओर तैयार रहेंगे। जैसे ही राणा आए वे सब आंधी बन जाए, और उन्हें चित्तौड़ दुर्ग की ओर सकुशल पहुंचाए। गया वीर तो पल की देर न करना, और शाही सेना पहुंचे तो बढ़कर रण करना। राणा जाए जिधर शत्रु को उधर न बढ़ने देना, और एक यवन को भी उस पद पर पांव न धरने देना। मेरे लाल लाडले बादल आन न जाने पाए, तिल तिल कट मरना मेवाड़ी मान न जाने पाए। ऐसा ही होगा काका, रजपूती अमर रहेगी, बादल की मिट्टी में भी गौरव की गंध रहेगी। तो फिर आ बेटा बादल सीने से तुझे लगा लूं, हो न सके शायद अब मिलना अंतिम लाड लड़ा लूं। ये के बाहों में भरकर बादल को गले लगाया, धरती कांप गई, अंबर का अंतस मन भर गया। सावधान के पुनः बड़े पथ पर गोरा सेनानी पहुंच लिया झट से मुड़कर बूढ़ी आंखों का पानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूं सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। चातुरी चली राणा के बंधन काटे, छाट छाट कर शाही पहरेदारों के सर काटे। लिपट गए गोरा से राणा गलती कर पछताए, सेनापति की नमक हलाली देख नैन भर आए। पर खिलजी का सेनापति पहले से ही शंकित था, वो मेवाड़ी चट्टानी वीरों से आतंकित था। जब ये मिलन लिखा समझ पद्मनी नहीं आई है, मेवाड़ी सेना खिलजी की मौत साथ लाई है। पहले से तैयार सैन्य दल को उसने ललकारा, निकल पड़ा टिड्डी दल, रण का बजने लगा नगाड़ा। दृष्टि फिरी गोरा
को मानी, राणा को समझाया, रण मतवाले को रोका, जबरन चितौड़ पटाया। तभी शाही सेना लहराकर आई, खिलजी की आंखों नंगी तलवारें पड़ी दिखाई। खिलजी ललकारा, दुश्मन भाग न जाने देना, रतन सिंह का शीश काट कर ही वीरो दम लेना। टूट पड़ो मेवाड़ी, शेरो बादल सिंह ललकारा। हर हर महादेव गर्जा, नभ भेदी जयकारा। निकल डोलियों से मेवाड़ी, बिजली लगी चमकने, काली का खपर भरने, तलवारें लगी खटकने। राणा के पथ पर साई सेनापति तनिक बढ़ाता, पर उस पर गोरा हेमगरी सा अड़ा खड़ा था। कहा, जपर से एक कदम भी आगे न बढ़ सकोगे, यदि आदेश न माना तो कुत्ते की मौत मरोगे। रतन सिंह तो दूर न उनकी छाया तुम्हें मिलेगी, दिल्ली के भीषण सेना की होली अभी जलेगी। ये क्या महाकाल बनकर गोरा रण में हुंकारा, लगा काटने शेष समर में बही रक्त की धारा। खिलजी की असंख्य सेना से गोरा घिरे हुए थे, पर वे मानो रण में मृत्युंजय बने हुए थे। प्रकाशित होता है जैसे अगणित पापों से, फूल खिला रहता असंख्य कांटों के संतापों से। वो मेवाड़ी शेर अकेला लाखों से लड़ता था, बढ़ा जिस तरफ वीर उधर ही विजय मंत्र पड़ता था। इस भीषण रण में दहली थी दिल्ली की दीवारें, गोरा से टकराकर टूटी खिलजी की तलवारें, मगर कयामत देख अंत में छल से काम लिया था। गोरा की जंगा पर अरी ने छिपकर वार किया था। ज्यों ही गिरे वीरवर गोरा जपर सामने आया, शीश उतार दिया धोखा देकर मन में हर्ष आया। मगर वारे मेवाड़ी गोरा का वो धड़ भी दौड़ा, किया जपर पर वार की जैसे सिर पर गिरा हो हथौड़ा। एक बार में ही शाही सेनापति को चीर दिया था, जफर मोहम्मद को केवल धड़ ने निर्जीव किया था। ज्यों ही जफर कटा, शाही सेना का सांस लर्जा, काका का धड़ देख बादल मारुद्र सा गर्जा। अरे कायरो नीच बांगड़ो, छल में रण करते हो, किस बूंते पर जवा मर्द बनने का दम भरते हो। बादल उस क्षण बिजली बनकर टूटा था, मानो अंबर से धरती पर अग्निशिरा छूटा था। ज्वालामुखी फटा हो जैसे दरिया हो तूफानी, सदियों दोहराएगी बादल की रणरंग कहानी। अरी का भाला लगा पेट में, आते निकल पड़ी थी, जख्मी बादल पर लाखों तलवारें खींची पड़ी थी। कसकर बांध लिया आंतों को केसरिया पगड़ी से, रचक डिगा न वो परलेंकर सन्मुख मरते खड़ी से। अब बादल तूफान बन गया, शक्ति बनी फौदाली, मानो खप्पर लेकर मैं रण लड़ती हूँ आजादी। उधर वीरवर गोरा का धड़ अरिदल काट रहा था, और इधर बादल लाशों से भूतल पाट रहा था। आगे पीछे दाएं बाएं जमकर लड़ी लड़ाई, उस क्षण समर भूमि में लाखों बादल पड़े दिखाई। मगर हुआ परिणाम अंत में वही कि जो होना था, उनको तो कण कण अरियों के शोणित होना था। मेवाड़ी सीमा में राणा सकुशल पहुंच गए थे, गोरा बादल तिल तिल कटकर रण में खेत रहे थे। एक एक कर मिटे सभी मेवाड़ी वीर सिपाही रतन सिंह पर, लेकिन रंचक आंच न आने पाई। गोरा बादल के सौ पर भारत माता रोई थी, उसने अपनी दो ज्वलंत प्यारी मणियां खोई थी। धनिय धरा मेवाड़, धनिय गोरा बादल बलिदानी, जिनके बल से रहा पद्मनी का सतीत्व अभिमानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूं सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, दोहराता हूं सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी।